Vande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Vande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda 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 Vande Radhika Charano Dayam Gopijano Samayuktam Binda Vanam Manohar Vancha Kalpataru Vashaki Pasindu Vivacho Patitanang Pavane Babaishnavibhyo Namo Namo Mukam Karoti Vachalang Pangung Langhaitagirim Yat Kipatam Hangavandi Paramananda Madhavam Brindavai Tulsidev Vai Piyavai Kesava Sacha Shna Bhakti Pade Devi Satya Vattvai Namo Namah Narayana Namaskritta Nuranchaiva Narottamam Deving Saraswating Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Sankirtane Krishna Kathopadesha Gauriya Patrasya Prakasanecha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Varuna Deyam Sada Paribhavagnam Avishtadoham Tethas Padam Siva Virunchanutam Saranyam Vetatiham Panotapal Bhavadipotam Bande Mahapurusate Charanaravindam Yat Pada Pallavana Kachandamani Chhataya Vispurijita Kimapikabodhu Shadarsh Purnanuragara Sasagara Saramurti Saradhikamai Kadakipam Karvashi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ajanulambita bhujau kanuka vadato, sanketanai kapitaro kamala yataksha, vishambaro dijavaro jugadharma palo, Bande Jagat Priya Karu Karuna Bhataru Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhuktin Chamuktin Jadadasinitam Bhavanurupen Sadanaranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushita Vama Bhagam Narayana Priyamananga Madapaharam Varanasi Puravati Bhajavi Shanatham Bhagisha Jusha Badane Lakshmir Jasacha Bhakshasi
Yasyasti Siddha Sangvi Tvam Nishinga Maham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Nimajjato Ananta Bhavarna Bantas Chirayami Kulamiva Silavadham Tayapi Labadham Bhagavan Nidanim Anuttamam Patramidam Dayaya Nimojjato ananta bhavar navantos chirayome kulamiva silavda Tvayapi lavdham bhagavan nidanim manuttamam patramidam dayaya Gauriya Goshtipati Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada ji ko एक व्यक्ति ने पूछा आपने भगवान को देखा है गौड़ीय गोष्ठीपति श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद जगत गुरु उत्तर दिए हम भगवान को देखे हैं नहीं देखे हैं इसमें आपका क्या आता जाता है आपका कुछ आएगा जाएगा क्या आप भगवान देखना चाहते हो आप भगवान के पास जाना चाहते हो कि बोलो हमने देखा है नहीं देखा इसमें आपका क्या मतलब है क्या कर लोगे आप कहने का मतलब यह है अगर सचमुच कोई अंतर से भगवत सेवा प्राप्ति करना चाहता है वास्तव जिसका हृदय में चाहत पैदा हुआ भगवान का सेवा करे और वो आशा वो आकांक्षा वो इच्छा पूर्ति ना हो पाए ऐसे हो ही नहीं सकता जिस किसी का अंदर में भगवत प्राप्ति भगवत सेवा नित्य सेवा प्राप्ति की इच्छा वास्तव रूप से जागृत हुई उसका लिए बलदास जी महाराज अनंत देव आकर गुरु तत्व हर वक्त देखते रहते हैं कौन कहाँ है कैसे क्या स्थिति है उसी मुताबिक हमारा आकर गुरु तत्व भगवान बलदास जी महाराज व्यवस्था कर देते हैं गुरु प्राप्ति भी अपना इच्छा से होता नहीं गुरु प्राप्ति भी भगवत कृपा के द्वारा ही प्राप्त होता है कर्मी व्यक्ति कर्मी गुरु को प्राप्त होता है और कोई कोई ज्ञानी गुरु प्राप्त होता है अपना हिसाब का अनुसार ऐसे ऐसे चलते रहते हैं लेकिन भक्ति तत्व आचार्य गुरु ये मिलना भारी मुश्किल है बहुत मुश्किल ये अनंत भवसागर में पंचम स्कंद में आता है बहुत सुंदर कैसे कैसे ये अनंत भवसागर है सागर में सारे बद्ध जीव का क्या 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 हालत है कितना सुंदर बताया गया क्या कष्ट है निमज्जतो अनंत भवार नवांतोश्चिरायो मे कूल मिवासि लब्धा ब्रह्मांड भ्रमित गुण भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद भाई भक्ति रहता बीच सच्चा बात है डूबते डूबते हे ठाकुर डूबते डूबते और ये तो अनंत सागर है माया का निमज्जत अनंत हम तो डूबते जा रहे हैं बचाओ बचाओ चिल्लाओ निमज्जत अनंत भवार नवांतो स्थिरायो में कूलो में वासी लब्ध
हे ठाकुर, मैं डूबते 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 बेसहारा हो गया था, इसी अवस्था में आपका चरण प्राप्त किया। वास्तव भक्त का ये अनुभव है, ये कोई ऐसे वैसे नहीं, वास्तविक भक्तों का अनुभव है। और अपना दुख की नाले सुनाते सुनाते ठाकुर जी के कह रहे हैं, निमज्जत अनंत भवर नवांत चिरायो में कुलो में वासी लब्धा। दीर्घ काल से ऐसा कष्ट मिलते मिलते मेरे को कुल मिला, कुल मिला माने मतलब किनारा मिला। वो किनारा क्या है? किनारा आपका चरण। और ठाकुर जी, तयापि लब्धम भगवान इदानिम अनुत्तमम पत्रमिदम दयाया। आप अगर मेरे को उपेक्षा करोगे, हे प्रभु, आप अगर मेरे को उपेक्षा करोगे तो तुम्हारा दया का पत्र मिलेगा ही नहीं, क्योंकि मैं सबसे बड़ा नीचा, सबसे बड़ा पतित हूं। मेरे को उपेक्षा करोगे तो कहां का तुम पतित पावन कहां? तुम भी आ भी, हम तो आपका चरण का सहारा लेने के लिए तैयार, और आप भी मेरे को, मेरा जैसा पतित आपको मिलेगा ही नहीं। तयापि लब्धम भगवान इदानिम अनुत्तमम पात्रम इदम दयाया। दया का पात्र तो आप, दया का पात्र है ना मैं हूं, और आप दया सागर हो, ये सार्थक करके दिखाना ठाकुर। मेरा उधर नहीं हो जाए तो आप क्या, कहाँ का दया पात्र हो, दया सागर हो। दया का जो सागर है सबसे पतित को उठाता है। मैया भी, कोई भी मैया भी, कोई बच्चा सबसे सबसे लाचार है, वो कुछ नहीं जानता, कुछ नहीं है, उसका पुत्र उसका ऊपर ज्यादा स्नेह प्रकाशित करती है। तो निमज्जत अनंत भवार नवांत चिरा यमे कुल मिवासी लब्ध, तयापि लब्धम भगवान इदानिम अनुत्तमम पत्रमिदम दयाया। दया का पात्रो मिला, आप कृपा करके दया दिखाओ। भगवान श्री कृष्ण अभी गुरु का काम कर, गुरु तो है ही है, गुरु का काम कर रहे हैं, तरह तरह के प्रश्नों का उत्तर दे रहा है। इतना सुंदर ये पूरा ब्रह्मांड में ये गीता उपनिषद जैसा अनोखा अज्ञान अंधकार से निकालने का सबसे बड़ा सुंदर व्यवस्था है गीता में जो दिया हुआ है ठाकुर जी। काल ऐसा चर्चा हो रहा था और उत्तर भी दे रहे थे उधर भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को, कह रहे थे श्रद्धावान लभते ज्ञानम तत्पर संजितेन्द्रिय ज्ञानम लब्धा पराम शांतिम अचिरेन अधिगच्छति। श्रद्धा का व्याख्या भी किया, तत्पर किसको बोला जाता है इसका भी व्याख्या किया, संजितेन्द्रिय किसको बोला जाता है, और इसका बाद उसको क्या ज्ञान, आत्मज्ञान। श्रद्धावान हो गया, तत्पर हो गया, संजितेन्द्रियो, ज्ञानम लब्धा मैंने आत्मज्ञान, लब्धा पराम शांति में अचिरेन, देर नहीं लगेगी, बहुत जल्दी पराम शांति में अचिरेन अचिर मचिरेन अधिगच्छति, बहुत जल्दी से जल्द परा शांति को प्राप्त करता है। और दिव्य ज्ञान लाभ किए बिना, तत्व ज्ञान लाभ किए बिना किसी का अंदर में कोई भी चांस नहीं है शांति मिलने का, अगर वास्तव शांति का बात पूछे तो। ये तो कोई रास्ता ही नहीं, एक ही रास्ता है,
और अज्ञान अज्ञश्च अश्रद्धानश्च संशयात्मा विनश्वति। जिसका अंदर जो अज्ञ है तत्वज्ञान नहीं है, अश्रद्धावान है, संशयात्मा है, वो तो विनश्वति, क्योंकि ये लोक में उसका स्टेबिलिटी नहीं है। नायम न अयम लोकी अस्ति न परो न सुखम संशयात्मनः। संशयात्मनः जो है उसका कोई रास्ता ही नहीं है। ऐसा विचार होके विचार करके दिखाया, जिसका अंदर में बेचैनी है, कोई शांति नहीं है, कोई विश्वास नहीं है, कुछ नहीं है, कोई टारगेट नहीं है सामने, उसको क्या बहुत सारे योग्यता होते हुए भी कुछ नहीं मिलता। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं, जोगो संन्यास्तो कर्माणं ज्ञान संच्छिन्न संशयम् आत्मवंतम न कर्माणि निबध्नन्ति धनंजयो। जोगो संन्यास्तो कर्माणं, जोगो संन्यस्तो कर्मणम का माने क्या है? सीधा सीधा समीपाद जी ने सुंदर अल्प स्वल्पाक्षर में बढ़िया बताई, बहुत सुंदर। सिधरम व्यक्ति निशिंग प्रसादत, निशिंग देव जी का कृपा से, सीधा समीपाद जी का पूरा कृपा पता है, क्योंकि बागी साजस्व बदने लक्ष्मी जस्व चबक शशि नृसिंहदेव, इन्होंने कृपा किए पूरा। जोगो संन्यस्तो कर्माणम, इसका माने सीधा संपा जी ने किए, जोगेनो भगवद आराधन लक्षण समत्व बुद्धि रूपेण संन्यस्तानी भगवती समर्पितानी कर्माणि जेनो। शिल मधुसन सरस्वती ये भी एक ही माने किया, सीधा साईपाद भी, जोगेनो भगवद आराधन लक्षणम, भगवद आराधन लक्षण रूपा जोग के द्वारा समत्व बुद्धि रूपेण संन्यस्तानी भगवती समर्पितानी कर्माणि जेनो। मतलब जो व्यक्ति भगवद आराधनानुभव लक्षण उसका अंदर में है, समत्व बुद्धि जोग के द्वारा लाभ और समत्व बुद्धि माने उसका अंदर में कोई भेदभाव नहीं है, कोई प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट कुछ भी नहीं है, समत्व बुद्धि रूप जोगों के द्वारा कर्म सकल कर्मों ईश्वर चरण में समर्पण कर दिया है, ऐसा मापिक व्यक्ति का बारे में बताया गया। भगवद आराधन लक्षण रूप योग के द्वारा, योग मतलब भगवान के साथ योग युक्त होना, ये ओपन टर्म है। योग मतलब ये नहीं कि आंखें मूंद के बैठ गया, ये तो है ही है, ये तो है ही है, लेकिन योग का साधारण मीनिंग है योग युक्त होना। जैसे कात्यायनी माँ को जोगमाया कह भगवान का सब जोड़ देती है, कात्यायनी महामाये महायोगी नदीश्वरी नंद गुप्त सुतम देवी पोती में कृते नमः, जोगमाया। तो जोगेन भगवत आराधन लक्षण समत्व बुद्धि रूपेण संन्यस्तानी भगवती समर्पितानी कर्माणि जेन। अर्थात जो भगवत आराधना लक्षण रूप ये योग, उसका बाद समत्व बुद्धि रूप योग के द्वारा कर्म सकल कर्म जो है
ईश्वर चरण में समर्पित कर देते हैं ऐसा मापिक व्यक्ति। जोग शब्द का अर्थ है ये जो बोला समत्व बुद्धि रूप जोग, ये जोग यहाँ जो जोग इसका माने ये है फलाफल रिजल्ट क्या निकले समत्व बुद्धि, ये जोग के द्वारा बोला गया ये समत्व बुद्धि मतलब फलाफल में कोई परवाह नहीं है कुछ भी हो, हमारा कर्तव्य है भगवत चरण में सेवा कर दिया कर्म कर दिया ये भगवान को दे दिया। समत्व बुद्धि रूप योग के द्वारा कर्म सकल ईश्वर में ईश्वर चरण में अमर समर्पित कर देना यही है। योग शब्द का अर्थ फलाफल में समत्व बुद्धि, कोई भेदभाव नहीं कुछ भी हुआ उसमें कोई अंदर में कोई बेचैनी नहीं। और ईश्वर चरण में निश्चयत्व का बुद्धि युक्त कर्म योग व बुद्धि योग यही बताया। संन्यास्त कर्मणम मतलब संन्यास्त मने सम्यक रूपे सम्यक रूपे अर्पण किया अतः समर्पित हो ये मत। और ज्ञान संच्छिन्न संशयम माने ये है ज्ञानेन छिन्ना संशयः यस्सु स, ये माने ठीक है ज्ञान के द्वारा जो संशय है संशय का जड़ तक काट के फेंक दो। ज्ञानो संच्छिन्न, छिन्न बोलने से सिर्फ काटना लेकिन संच्छिन्न बोलते अपरूटेड फुल जड़ से पूरा काट के फेंको। ज्ञानो संच्छिन्न संशयम मतलब ज्ञानेनो ज्ञान के, ज्ञानेनो मतलब ज्ञान के द्वारा तृतीया विभक्ति है, ज्ञानेनो छिन्ना संशयः जसो स, जिसका हृदय में कोई संशय नहीं बचा अपना ज्ञान के द्वारा तत्व ज्ञान के द्वारा सारे संशय संदेह को मिटा दिया ये है। अर्थात आत्मेश्वरीय आत्मेश्वरीकत्व ज्ञान के द्वारा आत्मेश्वरीकत्व ज्ञान के द्वारा संशय छिन्न हो गया, तत्व ज्ञान को अनुभव करना जो ठाकुर जी हृदय में बैठा हुआ है और सारे उसी का ही खेला है सब चल रहा है। संशय क्या है मैं कौन हूं, ये जो तमाम शास्त्रों में इसका ही उत्तर मैं कौन हूं मेरा काम क्या है, जैसे भागवत में बताया गया ना भागवत में भी ये है जैसे चैतन्य चैतन्य में सनातन गोस्वामी जी बताए प्रश्न किए महाप्रभु के आमी कहने मोरे जारे तपोत्र आय यहाँ नहीं जानी कोई छे मोर हित आय। वेदांतों में अथात ब्रह्म जिज्ञासा श्रीमद भागवत जी महापुराण में अथो तो तत्व जिज्ञासा चैतन्य चैतन्य में के आमी कहने मोरे जारे तपोत्र आय यहाँ नहीं जानी कोई छे मोर हित, ऑल सेम। जब तक आत्मो जिज्ञासा तत्व जिज्ञासा हृदय में पैदा नहीं हो पाते तब तक कोई रास्ता खुलता नहीं। मैं कौन हूं ये प्रश्न का सवाल, ये सवाल का उत्तर चाहिए। तो ज्ञान संशयो सो ज्ञान संच्छिन्न संशयम मतलब है ज्ञानेनो छिन्ना संशया जसो, ये बात है। आत्मज्ञान के द्वारा हृदय के सारे जो संशय है मिटा दिया, और दिद हृदय में मैं करता हूं मेरा है मेरापन ये कुछ नहीं रह जाता सारे समाधान, यही तो बंधन की कारण है। जितना भी लेक्चर दे किंतु इस सब तत्व में प्रतिष्ठित होना बड़ा जरूरी है। कर्ता अहम इति मन्नते बद्धजीव का ये स्वभाव है क्या करे। तो समझ में थोड़ा आया जरूर योगो संन्यस्तो
कर्माणं ज्ञान संसिन्न संशयम आत्मोवंतम न कर्माणि निबध्नन्ति धनंजय। ऐसा स्थिति को प्राप्त कर लिया, किसी ने ऐसा स्थिति पे पहुंच गया तो उसका लिए कर्म जो है कोई बंधन का कारण नहीं बने। ये जुबन मुक्त हो जाता है। ऐसा मापिक अप्रमादी आत्मविद पुरुषों के लिए कर्म सकल जितना है कर्म कभी बंधन का कारण नहीं बनता। कर्म सकल आबद्ध नहीं कर पाते, अर्थात ऐसा मापिक कोई पहुंचा हुआ व्यक्ति कर्म करने से भी कर्म फल में आबद्ध होता नहीं, कोई आशा नहीं रखता। सबसे बड़ा चीज ये है। तो ये जो है ज्ञानी व्यक्ति, वास्तव तत्व ज्ञानी व्यक्ति कर्म करने के बाद भी कर्म में आबद्ध नहीं हो पाते, होते नहीं। ऐसा माफी व्याख्या किया। सुतरंग इसमें एक बात बताया गया जो ज्ञानी कर्म करने से भी बद्ध होते नहीं। तो अगर कोई समस्या नहीं है तो ज्ञानी के लिए कर्म करने से क्या हर्जा है? जब देखा ज्ञानी का बंधन ही नहीं होती। वास्तव ज्ञानी जो है कर्म करते हुए भी बंधन में नहीं फंसते। तो इसके द्वारा भगवान ये कहना चाहता है कि ज्ञानी व्यक्ति रू कर्म है, ज्ञानी व्यक्ति का भी कर्म है। ज्ञानी व्यक्ति का कर्म करने का जो कौशल है, टेक्निक है, वो अलग है, लेकिन कर्म है। तो इसमें ये श्लोक में स्पष्ट रूप से भगवान कह दिया जे ये जो ज्ञानी का भी कर्म है, लेकिन उसका जो कौशल है, कर्म करने का जो कौशल है, ये अलग सा है, एक नहीं है। वो का अज्ञानी व्यक्ति जैसे करते रहते हैं और ज्ञानी व्यक्ति का कर्म बाहरी दृष्टि में एक ही लगता है, जोगो कर्मसु कौशलम। ये योगी है, कर्म का कौशल है कैसे किया जाए। और इसमें दो फायदा, एक तो भगवान का जो जगत चक्र चल रहा है इसमें योगदान हो जाएगा, और इसका साथ साथ अपना कोई बंधन का कोई सवाल ही है नहीं। और कोई कर्म ना करे, चुपचाप बैठे रहे, तो उसमें तो अपना शरीर यात्रा भी एक किस्म का कर्म है। तो कर्म छोड़ने का किसी का सच पूछो तो किसी का कर्म छोड़ने का कोई अधिकारी है नहीं। कैसे छोड़े? सब आंखें मूंद के बैठ जाए, तो कोई हार्ट बीट चल रहा है, पानी पीना है, जाना है बाहर, सोना है, उठना है, बैठना, सब। तो इसके द्वारा साबित हो गया जो कर्म नहीं करने से कर्म अच्छा है, कर्म करना जरूरी है, पहले भी उन्हें बहुत बार बताए। और ज्ञानी व्यक्ति का भी कर्म है, ऐसा नहीं कि उसका कर्म नहीं है, लेकिन ये बंधन का कारण नहीं होता। सबसे बड़ा चीज ये है। दूसरे श्लोक के भगवान कह रहे हैं, इसीलिए मैं कह रहा हूं, भगवान कह रहे हैं तस्मात अज्ञान संभूतम रेतस्थम ज्ञानासीन आत्मनः चित्वैनम संशय जोगम मातिष्ठ उत्तिष्ठ भारत। इसीलिए तस्मात अर्जुन मैं कह रहा हूं, इसलिए तस्माद अज्ञान संभूतम, तुम्हारा ये जो तुम्हारा अंदर में जो भावना आई जो हम अपना सगे संबंधी को कैसे मारे, पितामह भीष्म है, ये है, गुरु है, सब इसको कैसे मारे, ये सब संशय। इसके बाद तूने बताया कि ये सब युद्ध कर्म छोड़ के भिक्षावृत्ति करना ही अच्छा है,
कम से कम तो पाप स्पर्श नहीं करे मारने का, ऐसा करके जो बताए हैं भगवान, तब भी कहें ये तुम्हारा ये अज्ञान संभुत है। इधर भी एक ही भाव, तुम्हारा जो भावना है ये कभी कॉम्पैशन नहीं है, करुणा नहीं है, ये तुम्हारा अंदर में कोई भावना है पैदा संत महात्मा, ऐसा नहीं। तुम्हारा अंदर में जो सब भाव पैदा हुआ ये सब अज्ञान संभुतम, अज्ञान है, इसका कोई बेस नहीं है, बेसलेस है। तो इसीलिए कह रहा हूं कि अर्जुन क्लैव्यम अस्मागम पार्थ ने न एतत्व उपबद्धति, क्लैव्यम अस्मागम पार्थ, क्लिवत्व ना पुरुष ना नारी कुछ नहीं, ये क्लिवत्व को छोड़ दो, तुम क्लिव नहीं हो इसलिए इसको छोड़ दो, भागो इसको। क्लैव्यम अस्मागम पार्थ न एतत्व उपबद्धति, ये तुम्हारा लिए शोभा नहीं है, तुम्हारा लिए शोभा नहीं है, सो फेंको। क्लैव्यम अस्मागम पार्थ न एतत्व उपबद्ध, तुमको शोभा नहीं देता। तस्माद अज्ञान संभूतम, तस्माद अज्ञान संभूतम हृष्टम ज्ञानासीन आत्मनः चित्वैनम संशयोः जोगम अतिष्ट उत्तिष्ट भारत। इसीलिए कह रहा हूं एवं गुरु प्रसन्नैक भक्ता विद्या कुठरेन स्थितेन धीर विवृश्च जीवा स्वयमयम अप्रमत्त संवृश्च आत्मनम अथो त्यज्यस्तु। भागवत जी महापुराण में है, गीता जी में ये ठाकुर जी बता रहे हैं कि तस्मात, इसीलिए कह रहा हूं कि अज्ञान संभूतम, तुम्हारा ये ज्ञान नहीं है, तुम्हारा ये ज्ञान नहीं, तुम्हारा इमोशन देखा रहो, इमोशन इज नॉट डिवोशन, इमोशन इज नॉट डिवोशन, अप्राकृत इमोशन इज टोटली डिफरेंट, अप्राकृत इमोशन अलग है। जैसे पहले वाला श्लोक बताया, ये भी कभी कभी हमारा शिवानंद सेन का पुत्र इन्होंने लिखा, कितना सुंदर अनुभव है, ये भी एक अप्राकृत इमोशन है, ठाकुर जी बचाओ हम डूबते जा रहे हैं, बहुत दिन से ढूंढते हैं कहाँ कैसे हम बचे। तस्माद अज्ञान संभूतम हृत्स्तम ज्ञानासीन आत्मना, जैसे भागवत जी को श्लोक में बताना, एवं गुरु प्रसन्नैक भक्ता विद्या कुठरेन स्थितेन धीर विवृश्च जीवा स्वयमयम अप्रमत्त संवृश्च तदव। ये जो बताया हृदय देश में तुम्हारा जो अज्ञान है इसको ज्ञान असी के द्वारा, ज्ञान असी के द्वारा इसको काटो। चित्वैनम एनम चित्त संशय, तुम्हारा अंदर में संशय संदेह जो है, तुम्हारा अंदर में संशय संदेह जो पैदा हुआ इसको काटो फेंको। जब तक संशय संदेह रहे, अज्ञान रहे, तब तक ये कोई हमारा बात तुम्हारा समझ में नहीं आएगी। चित्तैनम चित्तैनम संशयो योगम अतिष्ठ उत्तिष्ठ, योग में प्रतिष्ठित हो जाओ। कौन सी योग? जो हमने बताया टेक्निक, इसमें प्रतिष्ठित उठो उठो उठो, इसमें प्रतिष्ठित हो जाओ, इसमें प्रतिष्ठित हो जाओ। हाँ, ऐसा करके ठाकुर जी बताए। ये भारत भारतवंशीय प्रदेव एक्चुअली अर्जुन को बताए, तस्मात इसी कारण ये आत्मनः अपना अज्ञान संभूतम अज्ञान जातो हृष्टम हृदिस्थित एनम संशय, ये जो संशय है इसको ज्ञानासीन
आत्मज्ञान रूप खर्गो के द्वारा, आत्मज्ञान रूप खर्गो के द्वारा छेदन करके फेंक दे, और फेंकने से जोगो आतिष्ट जोगो जोग शुरू हो जाए तुम्हारा, ये तो बंधन की कारण है। ये जुगाड़ू होने में बाधा डालता है। से जोगम अतिष्ठ, कर्मयोग अवलंबन करो, उठो उठो उत्तिष्ठ, ऐसा बताया सुंदर। शोक मोह तब तक रहता है जब जीवात्मा जीवात्मा का अंदर में अज्ञान से छाया हुआ है। शोक मोह मदो ये सब कुछ नहीं रहता जब आत्मज्ञान का जागृति होए। आत्मज्ञान का जागृति के साथ साथ सारे समाधान और तुमको हम ये उपदेश दिए इसलिए कि तुम्हारा अंदर में श्रद्धा भी है, आत्मसंयम भी है, एको निष्ठा भी है, सो मैं तेरे तुमको ज्ञान उपदेश दे रहा हूं। और ज्ञान उपदेश देने का तो जो कंडीशन है पहले बताया, ज्ञान उपदेश तद विधि पुनिपातेन परिपोषणेन सेवया उपदीक्षण दीते ज्ञानम ज्ञानी ने सत्वदर्शिन। ऐसे कोई ज्ञान दे दे ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर कोई दे जैसे गुरु सेवा किया, ठीक है किया, आज इन्होंने खाई तत्व ज्ञान सुनना शुरू कर दिया, गुरु का कोई सेवा नहीं किया, हो सके कि इसका मेमोरी ज्यादा है याद कर लिया, लेकिन अनुभव में आना ये संभव नहीं जब तक भक्ति नहीं प्राप्त हुआ। सेवा के द्वारा ही एकमात्र ये जो ज्ञान है दिव्य ज्ञान हृदय प्रकाशित हो, दिव्य ज्ञान हृदय में प्रकाशित हो जाते अपने आप। चिदात्मा चिन्मय आत्मा जो है ज्ञान स्वरूप है, गुणात आलोकबद्ध है, आलोकमय बद तेजोमय वस्तु। आलोकमद ये नहीं लाइट, ऐसा नहीं, लाइट तो प्राकृतिक चीज है, अग्निकण लाइट ये सब उदाहरण दिया गया वेदांतों में हर जगह एक एक। तो तुमको मैं ये ज्ञान उपदेश देने जा रहा हूं क्योंकि तुम्हारा अंदर में श्रद्धा है, आत्मसंयम भी है, एकोनिष्ठा भी है, इसलिए तुमको ही मैं कह रहा हूं अर्जुन। हमारा बातों में तुम्हारा श्रद्धा है, समझ नहीं पा रहे हो, तुम्हारा आत्मसंयम है, एक निष्ठा है, सो तुमको ही उपदेश दे रहा हूं, सावधान हो जाओ, सुनो। तुम आत्मज्ञान लाभ पूर्वक निस्संदेह होकर निष्काम कर्मयोग का अवलंबन करो, सीय कर्तव्य को पालन करो, मेरा बात मानो। ऐसा करके भगवान बताएं। और इसी का साथ चतुर्थोध्याय का समापन समाप्त हो। पंचम अध्याय में अर्जुन अभी पूछ रहा है, पंचम अध्याय में भगवान पूछ रहा है, भगवान को अर्जुन पूछ रहा है पंचम अध्याय में। अर्जुन वाचो संन्यासम कर्मणाम कृष्णो पुनर्जोगन च संससी जत श्रेयो एतयोर एकम तन्मे ब्रूहि सुनिश्चितम। अर्जुन कह रहे हैं कि कृष्ण तुम तो कर्मयोग और कर्म त्याग क्या है, कर्मयोग क्या है, तमाम खुल्ला खुल्ला बता दिया।
कर्म त्याग और कर्म योग कैसे किया जाए, कर्म कौन कौशल से, कर्म योग किसको बोला जाता है, तमाम तुम व्याख्या करके बता दिया। और ये दोनों में जो श्रेष्ठ है, श्रेयस्कर हमारा लिए कौन सी पंथा ठीक रहेगी, ये हमको निश्चित करके बताओ। हे कृष्णो, कर्मणम कर्म समूह का संन्यासम त्याग अपनो जोगन च कर्मयोग भी बखा किया कैवे कैसे। कर्म त्याग का बारे में भी बताया, ये सब बीच में जो श्रेय है, जो हमारे लिए सबसे फायदादायक है, कृपा करके ये बताने का कष्ट करें। संन्यासम कर्मणाम कृष्णो पुनर्जोगं च संससी जत श्रेयो एतयो रेकम तन्मे ब्रूहि सुनिश्चितम। दोनों में क्या अच्छा है, कौन सी अच्छा, सुनिश्चितम ब्रूहि में हमको एकदम निश्चय करके बताओ, हमको निश्चित करके बताओ ये कि इसमें अच्छा रहेगी। अभी तक ये चौथा अध्याय तक भगवान निष्काम कर्मयोग का उपदेश बहु बार ज्ञान का प्रशंसा किया, नहीं ज्ञाने न सदृशम पवित्र मीह विद्यदि इत्यादि इत्यादि बताया, ज्ञान का भी प्रशंसा किया और कर्मयोग का भी उपदेश दिया, बहुत सारे प्रशंसा किया ज्ञान का। और यहाँ तक भी बताए ज्ञान कर्माण अखीरम ज्ञाने परिसमाप्ते, सर्व कर्म जो है ज्ञान से अंतिम में ज्ञान पे समाप्ति हो जाता है। इसमें कर्मों इसमें सर्व कर्मों परित्याग पूर्वक ज्ञान जो का अनुशीलन कर्तव्य ऐसा भी समझाए हुआ, सर्व कर्म त्याग मतलब, सर्व कर्म त्याग मतलब कर्म त्याग कर दो ऐसा नहीं, सर्व कर्म करने से भी अंतिम में रिजल्ट ज्ञान में ही ठहरेगा। ये जो कर्मयोग है, कर्मयोग अल्टीमेटली जाके तत्व ज्ञान का उन्मेष करा दे। तो ये सब बारे में आप चर्चा किए हो। और अभी मेरा प्रश्न है, ये दोनों में जत श्रेयो एतयो रेकम, ये दोनों में एक बताओ निश्चित करके, किनो किनो मेरा मन जो भ्रमित हो रहा है। श्री भगवान उवाचो, भगवान कह रहे हैं कि संन्यासः कर्मयोगश्च निःश्रेयसः करौ उभौ, संन्यासः कर्मयोगश्च निःश्रेयसः करौ उभौ। एतयस्तु कर्म संन्यासात् कर्मयोगो विशिष्यते। संन्यासः कर्मयोगश्च, संन्यास कर्मयोग च उभौ, निःश्रेयसः करौ उभौ बताया मुक्ति हेतु। तयो तु, किंतु ये दोनों के अंदर में कर्म संन्यासात् कर्मयोगो विशिष्यते। भगवान कहें जे संन्यासः कर्मयोगश्च निःश्रेयसः करौ उभौ, ये दोनों ही, संन्यास मतलब दंड ग्रहण करके चला गया, ये संन्यास बताया नहीं, संन्यास का व्याख्या भगवान करेंगे अभी। संन्यासः कर्मयोगश्च निःश्रेयसः करौ उभौ, तयस्तु कर्म संन्यासात् कर्मयोगो विशिष्यत्। ये जो संन्यास इधर बताया गया, भगवान कह रहे हैं कि कर्म संन्यास में किसी का अधिकारी नहीं है। कर्म संन्यास कैसे करे, अर्थात कर्म तमाम कर्म को छोड़ दे, कर्म संन्यास। भगवान कह रहे हैं कि देखो ये कर्म संन्यास से कर्मयोग विशेष है,
बढ़िया है। संन्यासः कर्मयोगश्च निःश्रेयस करौ उभौ, ये दोनों के रास्ते में ही निःश्रेयस करौ उभौ, निःश्रेयस मन चरम मंगल को प्राप्त होने का व्यवस्था है, निःश्रेयस करौ उभौ, ये दोनों रास्ता ही एक। तयस्तु, ये दोनों का अंदर, दोनों का भीतर कर्म संन्यास से, कर्म संन्यासत कर्मयोगो विशेषत, ये दोनों का बीच में कर्मयोग ऊपर है, कर्म संन्यासत कर्म संन्यास, इससे कर्मयोग बढ़िया है। क्यों? कर्म संन्यास में तो अव्यवस्था फैलेगा, कोई कर्म नहीं करे, सब कर्म छोड़ रहा है, ना ना ऐसा। और कर्म जो करने से निष्काम भाव से दोनों सुविधा मिलेगी, दो किस्म का, एक है भगवत अर्पित कर्म में बंधन का भी कोई कारण नहीं है, और हमारा कर्मों करने का ये मकसद है कि आम दुनिया भी ये देखे और ऐसा मुपागी लोगों को व्यवस्थापित करने के लिए जरूरी है। इसलिए दोनों में कर्म संन्यास कर्मयोग का विशेष बताया भगवान, बोला ये विशेष है। तो भगवान को एक्चुअली भगवान कह रहे हैं कि दोनों ही ठीक है, लेकिन समझने में थोड़ा फर्क है, समझने में थोड़ा, क्योंकि भगवान कह रहे हैं कि देखो सन्यास मतलब ये नहीं कि तमाम चीज हम छोड़ के चले या चुपचाप, कर्म सन्यास निषेध है, कर्म संन्यासम कर्म संन्यासात, ये सप्तमी विधि कर्म संन्यास से भगवान बताएं कि संन्यास और कर्म योग ये दोनों रास्ते में ही मोक्ष पद, ये दोनों में ही मोक्ष मिले। भगवान कह रहे हैं कि संन्यास कर्मयोग दोनों में ही, उभय निश्चय से करो उभो, ये दोनों में ही फायदा मिले। लेकिन ये दोनों का हिसाब किया जाए, दोनों में कर्म संन्यास से कर्मयोग विशेष है, कर्मयोग श्रेष्ठ, इसीलिए किस लिए ना पहले बचाएंगे भगवान 5-6 श्लोकों में। हे महाभाव, जो कुछ आशा नहीं रखते अंदर में, बिल्कुल कोई आशा नहीं है, ऐसा कोई अगर मिले, हे महाभाव, जो कुछ कोई भी कुछ आकांक्षा नहीं रखते और किसी का तो विद्वेष भी नहीं है, वो तो नित्य सन्यासी है। बहुत बार पहले भी कह चुके गेहों स नित्य सन्यासी जो न दृष्टि न कांक्षति, जिसका अंदर में विद्वेष भी नहीं है, आकर्षण भी नहीं है और न दृष्टि न कांक्षति, किसी के साथ दुश्मनी नहीं है, आकांक्षा नहीं है, निर्द्वंद्व सुख दुख लाभालाभ का परे है, निर्द्वंद्व ही महाबाहो, सुखम बंधात प्रमुच्यते, हे महाबाहो, जो कुछ का अपेक्षा ही नहीं रखते, देश विदेश भी नहीं है किसी का साथ, ऐसा जो नित्य सन्यासी मान, नित्य सन्यासी मान के रखना, ऐसा मापिक राग देशात, ऐसा मापिक राग देश आदि द्वंद सुनो, कोई राग नहीं कि देश नहीं, कुछ नहीं किसी का साथ, द्वंद सुनो चित्तो शुद्ध चित्तो, जिसका अंदर में कंट्राडिक्शन, जिसका अंदर में कंट्राडिक्शन कोई कुछ नहीं है, द्वंद सुनो, ये करे कि वो करे, ये क्यों न करे,
ऐसा मापिक दंड सुनो, कोई दंड नहीं है, अंत दंड नहीं है। ऐसा मापिक शुद्ध चित्त पुरुष अनायास संसार बंधन पार करके चले जाते हैं। गेहो सनित्य सन्यासी जो न दृष्टि न कंखति निर्द्वंदो ही महाबाहो सुखम बंधात प्रमुच्यते। ये मानना चाहिए कि वो तो नित्य सन्यासी है जिसका कोई विदेश नहीं है, कोई आकांक्षा नहीं है, कुछ नहीं है किसी से। ये तो नित्य सन्यासी है। बाहरी दृष्टि में कोई उसको सन्यास ना समझे, फिर तो सबसे बड़ा सन्यासी। तो गृहस्थी में रहते हुए भी अद्वैत गोसाई, बाद में सर्वमठ जजू बने शिवानंद सेन जी, तमाम ही जो है बाहरी दृष्टि में दिखाया सब संसार घर गृहस्थी में है, लेकिन अंदर में हर वक्त सन्यास का भाव मौजूद है। भक्ति में ठगो नित्य सन्यासी है, पोपा तो है ही है, सब कोई नित्य। भगवान का लिए सब कुछ समर्पित कर देना, काय मन वाक्य के द्वारा शरणागत हो जाना, ये सबसे बड़ा सन्यास का विषय है। सबसे बड़ा विषय है, कोई आकांक्षा नहीं, कुछ नहीं है, ये तो नित्य सन्यासी है। और सन्यास लेने के बाद दंड है, काय मनोवाक्यो, काय मनोवाक्यो, ये तीनों के द्वारा जीव सब आचरण करते, काय मनोवाक्यो के द्वारा शरणागत हो जाना जरूरी है। और काय मनोवाक्यो में जो भगवत चरण में शरण लिया, भगवान का सेवा को अपनाया, ये तो नित्य सन्यासी है। राग देश नहीं है, कुछ नहीं है, संसार बंधन कहाँ से आए। ये शुद्ध चित्त व्यक्ति जिसका दंडातीत तो भूमिका में अवस्थित है, शुद्ध चित्त पुरुष अनायास संसार बंधन काट के मुक्त करके चले जाते। भगवान चैतन्य महाप्रभु जी ने सन्यास लेने के बाद एक बात उठाया, हर सन्यासी हर ब्रह्मचारी को ये जानकारी होनी चाहिए, हर सन्यासी ब्रह्मचारी की। सन्यास लेने के बाद प्रभु वृंदावन का ओर भाग रहे हैं, श्री श्री राधा गोविंद के चरण में सेवा का जो वृत्ति है, अनोखा वृत्ति महाप्रभु दिखा रहे, पूरा जा रहा है। और सन्यास का व्याख्या किया महाप्रभु जी ने बताए, कभी कभी भगवान ईश्वर भाव को प्रकाशित करते थे, कभी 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 कभी, और ज्यादातर भगवान हर वक्त भक्त भूमिका निभाते थे। हर वक्त प्रभु कहे सन्यास व्रतो कोइल ग्रहण, प्रभु कहे सन्यास व्रतो कोइल ग्रहण, मुकुंद सेवाय हाय संसार तारण, प्रभु कहे सन्यास व्रतो कोइल ग्रहण। प्रभु कह रहे कि हम सन्यास व्रत ग्रहण किया और मुकुंद सेवा के द्वारा सारे समाधान हो पाता। मुकुंद सेवाय संसार तारण, संसार बंधन छिन्न करके जाना बहुत आसान है मुकुंद का सेवा करे तो। ऐसा मापिक मुकुंद का सेवा के बारे में मतलब महाप्रभु जी ने बताए, तमाम तन मन धन देके भगवान का संतुष्ट विधान का जो व्यवस्था है, इसमें समर्पित आत्मा हो जाना,
यही सन्यास का लक्षण है। प्रभु कहे सन्यास व्रत कई लोग हों, मुकुंद सेवाय है संसार तारण, मुकुंद सेवाय है संसार तारण, इसीलिए मैं मुकुंद सेवन व्रतो सन्यास व्रतो। कभी कभी भगवान का अंदर में भगवत भाव भी आ जाता, भक्त भाव भगवत भाव। कभी कभी ठाकुर महाप्रभु ऐसा कहते थे, हमारा सन्यास लेके क्या फायदा, सन्यास लेके मेरा क्या फायदा है, ये तो प्रेम जो है ये तो हमारा अपना धन है। भगवान चैतन्य महाप्रभु कभी कभी ऐसा ही बता दिया, बहुत सुंदर, की काज सन्यासे मोर प्रेम अपन धन, की काज सन्यासे मन, की काज बांग्ला में बताया, की काज सन्यासे मोर, क्या काम है सन्यास लेके, कि काम सन्यासे मोर है प्रेम अपन धन। जो प्रेम प्राप्ति करने के लिए मुकुंद सेवा के लिए जो सन्यास लिया जाता है, हमको क्या बात, प्रेम तो अपना धन है। ठाकुर जी बीच बीच में एकदम बता दिया, बाकी समय तो भक्तभाव लेके चल। कभी कभी ऐसा बोलते थे कि काश सन्यासे मोर आप प्रेम अपन धन, प्रेम तो अपना धन है क्यों लिया, भगवान का लीला है। नित्यानंद प्रभु तमाम सन्यास अनंत ब्रह्मांड में, अनंत ब्रह्मांड में जहां जितना किस्म का सन्यास है, अनंत ब्रह्मांड में जहां जितना किस्म का सन्यास है, अर्थात मुकुंद सेवा व्रतों का व्यवस्था है। दिखावा बेस इसका बारे में नहीं कह रहा हूं, मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है। तमाम ये सब सन्यास का रूट कॉज जहां से सेवा का उद्भावन, सेवा चलते आ रहे, ये नित्यानंद प्रभु है। तो क्या नित्यानंद प्रभु सन्यास नहीं है, कैसा पागल, देखो पूरा एक तमाम किताब लिख दिया, नित्यानंद प्रभु सन्यास कभी ले नहीं सकता, और नित्यानंद प्रभु का नित्यानंद प्रभु कभी शादी नहीं कर सकता, नित्यानंद प्रभु सन्यास से ऐसा करके किताब लिखा। हमने प्रतिवाद किया, वैष्णव लोग बोला एकदम मुंह तोड़ जवाब, कितना हम एक एक करके जवाब, वो फिर गाली दे रहा है, हम फिर भी जवाब दे रहे, फिर गाली दे रहा है, हम हंसते हंसते उत्तर दिया, अपना सेटअप कर दिया, चुप बातें नहीं करना, बड़ा बड़ा आचार्य जो मर गया, ओह कितना हंगामा मचा रहे, अरे बाप रे बाप, संप्रदाय में एकदम छी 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 छी। तो ये जो है नित्यानंद प्रभु तमाम सन्यास, सन्यास मतलब मुकुंद सेवा व्रतो, सन्यास का माने है भगवत सेवा व्रतो। तो राधा रानी सबसे बड़ा सन्यास, ललिता विशाखा सब, विष्णु प्रिया देवी सबसे बड़ा सन्यास, कौन सन्यासी नहीं, क्या हम सन्यासी है, जिसका अंदर में मुकुंद सेवा का व्रतो बोल के कुछ नहीं बचा, सिर्फ रावण का मापिक बेस रह लिया कि लूटने के लिए, सिर्फ लूटने के लिए, कि सन्यास का क्या फायदा है, सन्यास का अक्सर माने क्या है, माने ये है भगवान पूरा एकदम खुलासा कर दिया इसमें, बार बार बोले ये जानना चाहिए, गेहो सौ नित्य सन्यासी, वही नित्य सन्यासी है जो नो दृष्टि न कंकती निर्द्वंदो ही महाबाहो सुखम बंधात प्रमुच्यते। ये तो व्याख्या का, ये तो गीता जो है तमाम दुनिया भर का जितना सारे संप्रदाय, संप्रदाय तो चार ही है, हम संप्रदाय ये बात को व्यवहार नहीं करना चाहते, लेकिन ये लोग बोलता है संप्रदाय चार है, ऑथेंटिक संप्रदाय, अनऑथेंटिक संप्रदाय तो काउंटलेस है, संप्रदाय विहीना ज मंत्र हास्ते निष्फला मतहा, ये जो बताया पद्म पुराण में, संप्रदाय विहीन कोई मंत्र है वो बेकार है, क्योंकि उसमें पावर नहीं है। कैसे नहीं है, कैसे नहीं है पावर, भले महाराज वो तो जो बहुत भजन करता है, चारों संप्रदाय का अंदर जो भगवत तत्व विज्ञान, भगवत शक्ति, भगवती शक्ति जो है चारों संप्रदाय के अंदर से निर्मल रूप से बहती आ रही है,
लेकिन इसने कोई अगर समस्या पैदा कर दिया तो गुरु परंपरा अर्थात मंत्र परंपरा में, गुरु परंपरा अर्थात मंत्र परंपरा में रुकावट आ सकता, एवरी पॉसिबिलिटी दे। इसीलिए प्रभुपाद विज्ञान व्यक्ति रूप से मंत्र परंपरा भागवत परंपरा के जोड़ दिया। भागवत परंपरा का विशेष है, भागवत तत्व विज्ञान का जो शक्ति है, तत्व विज्ञान है, ये परंपरा पीढ़ियों से आ रहे हैं। अगर मंत्र परंपरा में किसी वाले से अचानक ब्रेक हो गया, लेकिन गुरु, ये गुरु परंपरा में ये भागवत परंपरा जोड़ दो, उसमें कोई हर्जा नहीं है, क्योंकि एक ही तत्व विज्ञान जो है घूम के आ रहे। जैसे कृष्ण तो चतुर्मुख बोल के महाप्रभु अंतिम आओ धीरे धीरे, कृष्ण तो चतुर्मुख हाय कृष्ण सेवन मुख ब्रह्माइत नारदेरमती नारद हईते व्यास मध्य गये वैश्वधातु वैश्वदास पूर्ण भोग पद, ऐसे करके चलते आए। फिर चैतन्य महाप्रभु जो आए, चैतन्य महाप्रभु से क्या की उधर महाप्रभु श्री चैतन्य राधा कृष्ण नये अन्न रूपानुगो जनेर जीवन, समझा मेरा। अब महाप्रभु आने का बाद इसका बात से देखो विचार करके सारे भागवत परंपरा चल रहा है, समझा के। महाप्रभु श्री चैतन्य राधा कृष्ण नहे अन्न रूपानुगो जनेर जीवन विश्वम्बर प्रियंकर शिष्य रूप दामोदर श्री गोस्वामी रूप सनातन रूप प्रिय महाजन जीव रघुनाथन है तार प्रिय कवि कृष्णदास, कृष्णदास प्रिय वर नरोत्तम सेवा पर जार पद विश्वनाथ विश्वनाथ वास। अगर हम प्रश्न उठाए, अगर हम प्रश्न उठाए महाराज नरोत्तम सेवा पर, क्या नरोत्तम नरोत्तम ठाकुर का साथ वो जो एकदम एक साथ भजन करते एकदम एक ही नरोत्तम श्रीनिवास आचार्य नरोत्तम ठाकुर हैं, समझा मेरा बात। ये जो है रामचंद्र कविराज श्रीनिवास आचार्य फिर श्यामानंद प्रभु, इन लोगों का नाम कहाँ गया महाराज, ये तो अपमान है। बोले अपमान नहीं है, ये भागवत परंपरा से जोड़ दिया गया। नित्यानंद प्रभु का अवतार है, नित्यानंद प्रभु से आए हैं नरोत्तम ठाकुर। और अद्वैत गोसाई से आए, अद्वैत गोसाई से आए हमारा श्यामानंद प्रभु, और गौरंग महाप्रभु से आए श्रीनिवास आचार्य। ये गौरंग महाप्रभु स्वयं बताए सपने में किसको, किसको गौर शक्ति गदाधर है और गौर शक्ति विष्णु ब्या देवी, विष्णु देवी काल मेरा अभिन्न स्वरूप आ रहा है, उसको कृपा करना ढंग से पूरा तरीका से। विष्णु ब्या देवी किसी का साथ बातें नहीं करते, किसी का तो बातें नहीं करती, सिर्फ अंदर में वंशीपतानंद प्रभु और आपका वो जो ईशान ठाकुर, जब सची माता गुजर गए उसका बाद सुच माता रहते हुए तो अलग बात है। ये दोनों के साथ किसी का साथ एकदम पूरा ध्यान जमा के गौरंग चरण में आचार्य है विष्णु ब्या देवी, इतना ना विष्णु ब्या देवी भी नाम गौर नाम का आचार्य, जैसे हमारा हरिदास ठाकुर नामाचार्य है, विष्णु ब्या देवी भी कभी आए प्रसंग आए तो हम बताएंगे कैसा सुंदर। गंगा का किनारे में पड़ा हुआ है, लूट रहा है श्रीनिवास, रो रहा है पूरा रात, और किसी ने जाके इन्फॉर्म खबर किया, ईशान ठाकुर जाके पकड़ के लाया, अब विष्णु ब्या देवी पूरा कृपा की। मतलब हम कहना चाहता है कि ये जो परंपरा है नित्यानंद बाबु गुरु तत्व है, इसीलिए नित्यानंद से जो नरोत्तम ठाकुर है इसको पकड़ा। इसका मतलब ये नहीं श्रीनिवास आचार्य और श्यामानंद को छोड़ दिया गया, फेंक दिया गया, ऐसा नहीं। मतलब ये है ये जो ग्रैपिंग चल रहा है इसमें हमारा भागवत परंपरा में एक को पकड़ लो फिर आगे चलना, एक एक तो है ही है।
ये सिमिलर है एक ही, लेकिन ये नरोत्तम ठाकुर के पकड़ के फिर आगे चल रहा है ऐसा करके। तो ये जो परंपरा है, ये जो हमारा परंपरा में जितना सारे हमारा गुरु वर्ग है, जितना सारे गुरु वर्ग है, एक नहीं, यहां तक कि हम कहें कि शिवानंद सेन भी सन्यासी, मतलब शिवानंद सेन तो गृहस्थी है महाराज ना, गृहस्थी बाहरी दृष्टि में। भगवान का गीता में जो विचार है, ये गीता का जो विचार है वे इंटरनेशनल विचार, क्योंकि तमाम आदमी गीता को मानते हैं, इसीलिए भगवान और इसमें और ज़्यादा गहरा बताने जाए तो ये लोगों को ये लोग समझेगा नहीं कि एक एक व्यक्ति का एक एक संस्कार है भक्ति। इसीलिए भगवान ऐसा करके बात प्रवचन को दिए जैसे सब कोई का अपना अपना एंगल से कुछ समझे, लेकिन पक्का समझने वाला तो हमारा विश्वनाथ चकोतीवाद भक्तिमय ठाकुर जो भगवान का निजी जन है, वो लोग व्याख्या किए ठीक है करने दो। भगवत जी महाप्राण को हर कोई मायावादी मानते नहीं, यहाँ तो कि शंकराचार्य जी श्रीमद भागवत जी महाप्राण से एक भी श्लोक को उठाए नहीं, क्योंकि भागवत रसमय है और श्रीमद भागवत जी महाप्राण साक्षात भगवान का शरीर है, और गीता में हृदय मम ये बताया, ये तो ठीक है, गीता उपनिषद भी है, इसमें भी बहुत सारे रहस्य है, लेकिन श्रीमद भागवत जी महापुराण का एक एक जो अध्याय है, भगवान का एक एक अंग दशम स्कंद को मुखार बिंदु बताया गया, समझा, ऐसे एक एक अंग प्रत्यंग भगवान का शरीर है श्रीमद भागवत जी महापुराण। इतना रसमय है, किसी भी हालत से मायावाद का सिद्धांत विचार का प्रतिष्ठा कराना संभव नहीं। भागवत का कोई श्लोक को उठा के इच्छा करके मायावाद विचार का सिद्धांत तो स्थापन कर संभव नहीं। और शंकराचार्य जी ने सोचा ये मजाक भी ठीक नहीं है कि ये भगवान का साक्षात शरीर है, उपनिषद से वेदांत से इधर उधर से सारे चुन चुन के एक एक शब्दों को उठाए शंकराचार्य जी ने, उठा के बोला ये सबसे बड़ा महावाक्य है, ये सबसे बड़ा महावाक्य है, ये वाक्यों का ऊपर बेस करके तमाम मायावाद विचार को स्थापना कर दिए। गीता से भी चुन चुन के उठाए बहुत सारे, जब भी गीता में भी देखो कि किसी जगह जाओ देखो गीता में कोई भी श्लोक, लेकिन वो लोग एक एक करके उठा के मायावाद स्थापन किया। तो ये जो नित्य सन्यासी है शिवानंद सेन, गृहस्थ होते हुए भी नित्य सन्यासी, शिला सच्चिदानंद भक्तिवेन ठाकुर गृहस्थ होते हुए भी नित्य सन्यासी है, बहुत सारे तर्क वितर्क उत्थापित होता है। भक्तिवेन ठाकुर जब परमहंस वेश लेके भजन करते करते एकदम अंतिम समय असुस्थ जब लीला की जोर जबर से, भक्ति प्रभुपाद जी दूसरा जगह प्रचार में गए और यहाँ सानंद सुखदंग आके पूर्वाश्रम का लड़का पत्ता सब आके उठा के ले गए। ठाकुर कहे हमको रहने दो, बातें नहीं कर सकता, तबीयत खराब, लीला कर रहे हैं, और प्रभुपाद आके बड़ा दुखी हुए, ले लेके चला गया। कहाँ लेके चला गया? बोले कलकत्ता आम बागान मानिक जो मनिक तला है उसका सामने। अगर कोई कहे कि महाराज परमंश है, इतना बड़ा जगत गुरु है, उसको कैसे लेके गया घर में, ये तो उचित नहीं, उचित तो नहीं है, फिर भी भक्तिनो ठाकुर अगर घर में भी अगर जबरदस्ती लेके गया फिर भी उसमें कोई हर्जा नहीं, भक्तिनो ठाकुर का कोई नुकसान नहीं, क्योंकि जे दिन गृह थे भजन देखी गृह थे गोलो को भाए, सुना ना भक्ति ठाकुर जी ने कहा जेदिन गृह थे भजन देखी गृह थे गोलोक भाए, घर में रहती हुए अगर भजन का इतना परिपुष्टि हो पाए कि मानो कि ठाकुर जी भागे आ रहे,
सेवा लेने के लिए। गृह थाको बने थाको सदा हरि बोले थे, इसमें जंगल में जाके सन्यास का कुछ फायदा नहीं, और यहाँ इतना बड़ा बड़ा संत महात्मा घर में रहती भी सन्यासी का चुड़ावनी है, ष्ठ श्रेष्ठ। तो ये विचार है शिवानंद सेन का, हृदय जो है तो सन्यासी है। भगवान खुद बताए, गेहूं स्वनित्य सन्यासी जो न दृष्टि न कंखती, जिसका आकांक्षा नहीं है, देश नहीं है, निर्द्वंद है, निर्द्वंद मतलब उस करते रहते हैं कर्म भगवान का सेवा बुद्धि लेके, उसमें कोई लाभ लुस्कान का विचार खराब कुछ मान अपमान कुछ नहीं है। निर्द्वंदो ही महाबाहो, हे महाबाहो, बीज बीज में अर्जुन को एक एक टाइटल दिया गया। भगवान समय समय, भगवान समय समय अर्जुन को ऐसा करके उसका हौसला बढ़ाने के लिए कभी कभी ऐसा ऐसा करके टाइटल दिया कि एकदम मैचिंग है। ये जो महाभाव बात भगवान बताए, महाभाव का अर्थ है कभी भी इन्होंने युद्ध में पराजित नहीं हुए। महाभाव इतना प्रतापशाली है, परंतपो मतलब परपक्षों को ताप देने वाला, इतना प्रतापशाली। तो परंतपो सब्यसाची का मतलब है जिस जिनके दो हाथ डायना बायना समान चलता है, इसका नाम सब्यसाची। गुड़ाकेश मतलब है जो निद्रा को जय किए हैं, अर्जुन निद्रा को जय किए हैं, बिना सोए रह सकता है, ऐसा करके एक एक जगह कभी कौंतेय बताया। जैसे कि याद हो जाए कि कुंती बुआजी का नाम लेके पुकारा, इसमें कहना चाहा कि तुम्हारा साथ मेरा कितना सुंदर मीठा संबंध है, ऐसा करके एक एक करके कभी कभी अलग अलग नाम से पुकारा। ये ठाकुर जी का एक लीला है अवश्य। सो ये पक्का बात है, जो गेहों स नित्य सन्यासी, वो तो नित्य सन्यासी है। बाहर में दिखावा सन्यासी थे क्या फायदा, जब सन्यास व्रतों का यही मकसद है अपना जीवन जिंदगी सारे भगवत चरण में सेवा में निछावर कर। कौन किया है बताओ, लूटने का सन्यास लिया क्या? सन्यासी किस बात का है, क्या है, क्या कंट्रोलिंग है? कभी कभी कोई ब्रह्मचारी सन्यासी गृहस्थ लोगों को गाली देता है, अरे पचा गृहस्थ है, सड़ा हुआ गृहस्थ में दत्त, गाली मत दो, अपना सोचो, अपना अंदर में इतना गंदगी है, तुम गृहस्थ हो तो क्या हुआ, अगर भजन करे तो सही ढंग से क्या नुकसान क्या है? कलिकाल में तैगी बनने का मतलब रावण का माफी, असली तैगी बनना बहुत मुश्किल, जिसका जिंदगी में एक चुअन्नी भी आया ठाकुर जी का सेवा में लगा दिया, कौन है, सब बैलेंस करे बैंक का बड़ा आया। सो गेहूं स नित्य सन्यासी जो न दृष्टि न कंखती, निर्द्वंदो ही महाबाहो सुखम बंधात प्रमुच्यते। अनायास सुखम बंध्यात प्रमुच्यते, बड़ा अनायास वेरी इजीली संसार बंधन से मुक्त हो जाता है। तात्पर्य यह है संसार आश्रम छोड़ के सर्वकर्म त्याग करने से ही वो सन्यास है, ऐसा कोई बात नहीं है। तात्पर्य यह है सन्यास का माने क्या है, तात्पर्य यह है संसार आश्रम को छोड़ के सर्व कर्म त्याग करके जाने से ही सन्यास हो जाता, ऐसा कोई बात नहीं। सन्यास का मकसद क्या है, रहस्य क्या है, यह सोचनी चाहिए। मैं लाल पीला कपड़ देख लिया, दंड है, बस हो गया। संसार में रहते हुए अगर किसी ने राग देश आदि जय प्राप्त कर लिया, सर्वरूपु का ऊपर जय प्राप्त कर लिया, उसमें क्या हर्ज है? प्रिय व्रतो मनुपुत्र प्रिय व्रतों को ब्रह्मा जी महाराज ऐसा संदेश समझाए, भयम प्रमत्तस्व बनीशो पिशात
यतः अस्ति सहसोट पत्न्या। ब्रह्मा जी ने बताया सुंदर प्रिय व्रत को, देखो बेटा भयम प्रमत्त बनीश ओपिशा, अरे डर के मारे सन्यास लेके भाग रहे हो, और डर तो डर कहाँ नहीं है बताओ। आप जंगल में जाओ वहां भी डर है, क्योंकि आप अपना साथ सर्व रिपु को बद्ध मन को लेके जा रहे हो ना। आप अपना बद्ध मन को इधर फेंक के तो नहीं जा रहे हो, इसी बद्ध मन को लेके ये सर्व रिपुओं को साथ लेके जा रहे हो, तो जंगल में जाके भी आपका ये डर ही डर है। किस डर के मारे जा रहे हो हैं? भयम प्रमत्त सौ वनेशो पिशात, जंगल में भी भय भरपूर है। अगर अगर मतलब भयम प्रमत्त सौ वनेशो पिशात यतः से आस्ते सहसठ पत्न्या, यहां तक ये सर रिपु मन जर मन है, भय पीछा नहीं छोड़ेगी। भय भय पुंगलिंग है, भय पीछा पीछा नहीं छोड़ेगा। ऐसा करके बताए भयम प्रमत्त मनुष्य पिशाद यत शास्ते सहसौट पत्निया जितन दिवस्व आत्मरतिर्बुधस्य संसार बंधन किंग करती अवध्याम। जो जितेंद्रिय है तमाम ये जो इंद्रियां हैं सर्वरूपी हैं सबसे जय प्राप्त कर लिया तमाम चीजों से। इसका घर में रहना और जंगल में रहना बराबर है। जंगल में रहने से तो किसी देख नहीं सकेगा आपको, आपका आदर्श है आइडियलिज्म, यहाँ रहने से आप कुछ करोगे है तो सन्यास आपका। अमाम तमाम जो सदा जो आम आदमी जो है आपका पीछा करेगा देखेगा। सो भयम प्रमत्त सुबनिश्यो पिशाद यतः सास्ते सहसठपत्ना जितेन्द्रियस्व आत्मरतिर्बुधस्य। जो जितेन्द्रिय है आत्मरतिर्बुधस्य, आत्मरति मने जिसका अंतर्दृष्टि है आत्मज्ञान को प्राप्त किया। आत्मरते आत्मो आत्मनि रमति इति आत्माराम, आत्मनि रमति इति आत्माराम, ये आत्माराम ही हुआ। आत्मरति जिसका है, आत्म में रति है, बाहरे में कोई रति नहीं है कि अच्छा लड़की है ये है वो है फलाना है भोग करे, विचार नहीं है तो हो गया छुट्टी। जितेन्द्रिय स्व आत्मरतिर्बुधस्य, इसका लिए संसार बंधन क्या कर सकता। ये तो नित्य संन्यासी भगवत चरण में सेवा के लिए समर्पित कर दिया अपने को। सो ऐसा मापिक जो निर्द्वंद्व ही महाबाहो सुखम बंधात प्रमुच्यते, निर्द्वंद्व जो है वो संसार बंध से अनायास पार हो जाता है। संसार आश्रम छोड़ के काम चोर है, काम चोर है, भागते रहते हैं काम नहीं करे, काम चोट्टा है। संसार आश्रम छोड़ के सर्व कर्म त्याग करने से ही सन्यासी हो नहीं पाता। संसार में रहकर बड़ा संसार में रहकर राग देश परित्याग करके सर्व रूप को जय करके निष्काम भाव से भगवान का ये जगत चक्र ये जो चल रहा है भगवान का सृष्टि, इसमें मेरा भी कुछ हिस्सा बन जाए, अर्थात जो व्यक्ति थोड़ा योगदान करे और आम आदमी उसका पीछा देखे कैसे श्रेष्ठ आदमी जो काम करता है, साधारण आदमी भी ऐसे जद जद आचरति श्रेष्ठ एवेत्वर जन सयात प्रमाणम कुरुते लोकहस्तद अनुवर्तते इत्यादि बहुत सारे विचार किए हैं।
अगला श्लोक में भगवान अभी कह रहे हैं कि देखो आपने जो प्रश्न किया है ना, ये प्रश्न आपने किया है, आप समझाई नहीं कि ये हमने जो बताया ये दोनों में श्रेय लाभ में कोई घाटा नहीं है, श्रेय मत श्रेय लाभ जरूर, इस रास्ते पे जाओ ये भी, उस रास्ते पे जाओ दोनों रास्ते पे, आप समझा नहीं। अगर समझ जाते तो ऐसा प्रश्न किया क्यों। सांख्य योगो पृथक वाला प्रबदंती नौ पंडिता एकम ओपि आस्थित सम्मग उभयोर बिंदते बिंदते फलम। सांख्य योगो पृथक वाला प्रबदंती नौ पंडिता एकम ओपि आस्थित सम्मग उभयो उभयोर बिंदति फल। समझा, सांख्य ही मतलब ज्ञाननिष्ठ, सांख्य का मतलब ज्ञाननिष्ठ सन्यासी गण कत्री, जो लोग ज्ञाननिष्ठ सन्यासी है उसको सांख्य, अतः सांख्य तत्व विज्ञान के ऊपर निष्ठा रख के जो सन्यास किए हैं इसको भगवान थोड़ी सी शब्दों में सांख्यी सब सांख्यी ज्ञाननिष्ठ सन्यासीगण कर्तिक जत स्थान जो स्थान मोक्ष पद है प्राप्त है अर्थात लब्ध है, जोगोई रोपी जोग के द्वारा भी कर्म योगीगण कर्तिक एक ही स्थान वही स्थान प्राप्त होने का संभावना है। जो व्यक्ति सांख्यम च योगम च एकम पश्यति स पश्यति, मतलब सांख्य योगो पृथक बाला प्रबदन्ति न पंडिता एकम अपि अस्थितः सम्मग उभयोर बिंदते फलम। अज्ञ व्यक्तिगण जो लोग को जानकारी है नहीं, अज्ञान अज्ञानी व्यक्ति वो सन्यास वो कर्मयोग को पृथक पृथक भाव से विचार करता है, लेकिन पंडित जो है वास्तव पंडित जो कर्मों का स्वरूप जानते हैं सन्यास का स्वरूप जानते हैं, वो बोले महाराज ये दोनों रास्ते में एक ही है, सिर्फ टेक्निक अलग है थोड़ा सा। अज्ञ व्यक्तिगण जो सन्यास कर्मयोग को पृथक पृथक भाव से विचार करते हैं, पंडितगण जो लोग पंडित हैं वो ऐसे कभी नहीं बोलते, क्योंकि एक भी रास्ते में जाओ दोनों में अनिश्चित तो सम्मक अर्थात परफेक्ट सही ढंग से अगर आगे बढ़ो किसी भी रास्ते से दोनों में है, उभय रास्ते में एक ही चीज मिलने वाला है, उभय रास्ते में एक ही चीज मिलने वाला है, ऐसा कोई ये दोनों में एक ही फल मिलने वाला है तो अलग कुछ नहीं। तो ऐसा है विचार, विचार में अगर गलती आए तो आपत्ति, विचार में कोई गलती नहीं है तो सही ढंग से देखो ये दोनों रास्ते से एक ही। सांख्य योगो पृथक वाला प्रबदंती नौ पंडिता एकम ओपे अस्थिता सम्मग उभयोर बिंदते फलम। पंडित लोग कभी अलग नहीं सोचते हैं, विचार जानते हैं। अगले श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि जत सांख्यी प्राप्ति स्थानम तत् योगोई रूपी गम्मते,
एकम सांख्यम च योगम च यह पश्यति स पश्यति। इसका दर्शन पक्का है जो जिसको मालूम है यत सांख्यी अर्थात ये जो ज्ञानिष्ठ सन्यासी गण के द्वारा प्राप्त स्थान है तद योगी रूपी ये योग के द्वारा कर्म योग के द्वारा जो स्थान को प्राप्त करना है ये दोनों एक ही है। एकम सांख्यम च योगम च पश्यति सप इसका दर्शन ही पक्का है जो उभय को एक दर्शन एक ही दिखता है जिसका अंदर में कोई भेदभाव नहीं है बिल्कुल। सांख्यी मैंने ज्ञान निष्ठ सन्यासी गण कत्ति या स्थानम जो स्थान मोक्षो प्राप्ति जोगोई रूपी कर्म योगी गण कर्तिक ये भी तत्गम्यते वही स्थान को प्राप्त। और ऐसा जो जानता है ऐसा तत्व विज्ञान जिसका अंदर में भरपूर है या सांख्यम च योगम च एकम पश्यति स पश्यति ये यथार्थ इसका दर्शनी परफेक्ट है टू द पॉइंट। कर्मयोग और संन्यास का अंदर में क्या पार्थक्य विचार करके दिखाओ इतना विचार किया। कर्मयोग का टेक्निक आप जानती ही हो कर्मयोग में बताया गया भगवान का जो यज्ञ चल रहा है विश्व यज्ञ इसमें निष्काम भाव से कुछ कर्मों कुछ किया जाए भगवत अर्पित कर्मों ये कर्मयोग का मूल है। संन्यास का भी है जिसका कोई आशा आकांक्षा नहीं कुछ नहीं है कुछ द्वंद्व नहीं है हैं निर्द्वंद्व ही महाबाहु जो न दृष्टि न कंक्षति निर्द्वंद्व ही महाबाहु ये तो एक ही है हे महाबाहु। कर्मयोग बिना कर्मयोग छोड़ के जो केवल संन्यास दिखा रहा है ये तो केवल दुख के कारण। कर्मयोग बिना किसी कुछ योगदान नहीं है सब छोड़ दिया और दिखा रहे हम संन्यास है खाना बंद नहीं है भोजन का होशियार हरिनाम का आलसी और भोजन का होशियार। हे महाभावो जो कर्मयोग बिना कर्मयोग छोड़ के केवल संन्यास अर्थात जो लोग कर्म संन्यास बोल रहा है सब गलत है सरासर सरासर गलत है। कर्म संन्यास हो ही नहीं सकता यही बता रहे ठाकुर जी। हे महाबाहो कर्मयोग का जो कर्मयोग का माध्यम जो भगवान का श्रेष्ठ यज्ञ में महान यज्ञ में जो योगदान है ये बिना कोई योगदान अगर कोई केवल संन्यास दिखावा ले लिया ये तो कि दुखी कारण है ये दुखी कारण है। ज्ञान निष्ठो विरक्तो वा मदभक्तो वा अनपेक्षक सलिंगानम आश्रम त्यक्ता चरित अविधि गोचरा ये परमहंस अवस्था है ऊंचा सक है भगवान उद्धव जी को बताए। ज्ञान निष्ठो विरक्तो वा मदभक्तो वा अनपेक्षक ऐसा कोई हो सलिंगानम आश्रम त्यक्ता सलिंग अर्थात सन्यासी कि क्या है कुछ पता नहीं सलिंगनम आश्रम तक आश्रम ही तक कर दिया लिंगो नहीं समझ नहीं पाए कौन है क्या है चरित अविधि गोचर ऐसा वहां पर ऊंचा एकदम परमहंस का जो स्थिति है दे आर बियॉन्ड एनी रूल्स एंड रेगुलेशन चरित अविधि गोचर अविधि मान दे आर बियॉन्ड एनी रूल्स एंड रेगुलेशन चरित अभी गोचर है इसका क्रियाकर्म जो है आपका अनुभव में नहीं आने वाला क्या कर रहा है कौन जाने ये ऊंचा एकदम परमहंस अवस्था। और यहां जो भगवान कह रहे हैं कि जो कर्मों को संन्यास कर दिया पूरा तमाम सब कुछ बंद कर दिया पैसा लेना बंद नहीं किया प्रणामी देने आए हाँ हाँ खूब दो पूरी कचोरी खिलाए हो तो उससे उससे संन्यास नहीं संन्यासी काम चोर इसलिए संन्यास। तो
ऐसा करके भगवान बताएं जे हे महाबाहो, कर्मयोग के बिना, कर्मयोग कर्मों का संन्यास लेके अगर बैठे रहें ये दुख की कारण बन जाए। लेकिन कर्मयुक्त तो होके साधक रहे, कौशल बहुत टेक्निक, कर्मयोग युक्त तो होके कर्मयोग के सहारे पे चलते हुए साधक बहुत शीघ्र अचिरेण ब्रह्म साक्षात का ब्रह्म साक्षात्कारम लभते, अर्थात ब्रह्म साक्षात्कार लाभ करते हैं। ये बात का श्लोक में विचार है। संन्यासस्तु महाबाहो दुखम आप्तुम अजोगतः योग युक्तो मुनिर ब्रह्मो न अचिरेण चिरा अधिगच्छति। इसका माने बताया, हे महाबाहो ये जो संन्यासस्तु संन्यास करके महाबाहो दुखम आप्तुम अजोगतः, आज अगर योग युक्त होकर नहीं रहा वो दुख ही दुख है, सहयोग नहीं है भगवान का कर्म योग्यों में। और योग युक्त मुनिर ब्रह्म जो वास्तव कर्मयोग सहारे पे चलते हुए योग युक्त मुनिर ब्रह्म न चिरेण अधिगच्छति। ऐसा करके न चिरेन मतलब अचिरेन, न चिरेन इसका माने है अचिरेन, न चिरेन माने ज्यादा देर नहीं, अचिरेन माने शीघ्र, एक ही माने हैं। तो पार्ट पार्ट में थोड़ा भेद हो जाए तो माने बदल जाए, इसमें ध्यान देके सुनना। संन्यासस्तु महाबाहो दुखम आप्तुम अजोगतः योग युक्तो मुनिर ब्रह्मो न चिरेण अधिगच्छति। फिर से पाठ किया, संन्यासस्तु महाबाहो दुखम आप्तुम अजोगतः योग युक्तो मुनिर ब्रह्म न चिरेण अधिगच्छति। ध्यान देके सुनना, इसका बारे में हो सके तो और विचार, समय नहीं है इतना ज्यादा करने जाए तो आगे नहीं चलेगा। सो पहले जो पहले पहले अध्याय में है बहुत सारे उसका उत्तर भी दिए हैं, प्रकृति पुरुष योग आदि याद है। ये जो भगवान अर्जुन के उपदेश देते समय, भगवान अर्जुन को उपदेश देते समय जो योग उपदेश कर रहे हैं, ये योग जो है ओपन टर्म है, ओपन टर्म है, तो ये योग का स्थान स्थान पे थोड़ा अलग अलग व्याख्या किया, कखनो कर्म योग कखनो बुद्धि योग ऐसा बोला। लेकिन ध्यान से सुनना चाहिए, ये योग जो है ओपन टर्म है, भगवान अर्जुन को ये योग का उपदेश देते समय कभी कभी इसको कर्म योग कभी बुद्धि योग ऐसा बताया। इसके साथ ये जो अभी का जो चर्चा चल रहा है व पहले का जो है प्रचलित विधि साधन प्रणाली, ये इसका थोड़ा थोड़ा चर्चा हो रहा है अन्य व्यतिरिक्त रूप से। भगवान डायरेक्टली इनडायरेक्टली समन्वय सामंजस्य करने का पद्धति दिखा रहा है, क्योंकि एक एक एंगल से दर्शन करे तो अलग लगता है। पूर्व मीमांसा कर्मवाद वेदवाद जो है इसका बारे में पहले बताया। एक लोग बोलते हैं
ये स्वर्ग और मर्त्य जो है ये सब दिखाई पड़ते, ये सब भोग जो है, भोग है, ये यही फाइनल है, इसका बात कुछ नहीं है, बेकार कर्मवादी। वेदवा वेद का एक अंश में कर्मकांड के बारे में बहुत सारे बताया, लेकिन गुप्त रूप से आगे चलकर भगवान का चरण दर्शन कराना यही काम है वेद का। वेदश्च सर्वैरहम वेद्य सांख्यर जे पुरुष प्रकृति विवेकवाद उपनिषद बा वेदांतों का ब्रह्मवाद ये सब एक एक करके विचार करके दिखाया। ये सब कभी कभी कर्म बोल के वैदिक जाग यज्ञ आदि कर्म को पहले जो माने हैं, और भगवान कर्मों को रखा, योग को रखा, लेकिन अर्थों का संप्रसारण एक्सटेंडेड फॉर्म फाइन विचार करके दिखाया। पहले का तो कर्म समझ के वो लोग सोचते कर्मकांड कर्म काम कर्म यही जाग यज्ञा दिए, लेकिन भगवान कर्मों को दोष नहीं दिया। भगवान ने कर्मों को रहने दो, कर्म क्या किया खराब तो तुमने किया, कर्मों रखो यज्ञों को रखो कोई मुश्किल नहीं है, यज्ञों का माने समझो, बस माने वो समझो, अर्थों का संप्रसारण अर्थात एक्सटेंसिव रूप से उसका सूक्ष्म व्याख्या किए, फलाकांक्षा वर्जन करके फलाकांक्षा को वर्जन करा दिया, तो ये जो मीमांसक जो है कर्मकांडी हो, ये स्वर्ग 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 ये प्राप्ति करने का काम कर्म को मोक्ष पद विशुद्ध निष्काम कर्म में बदल दिया। कर्म में क्या हर जाए कि मकसद बदल दो, भगवान कर दिया निष्काम कर्म परिणत, सिर्फ इसका मोड को बदल दो, मोड ईश्वर अर्पित ये कर्म करते हुए ये तो बाद में भक्ति हो गया। ईश्वर अर्पित कर्म निष्काम भाव से भक्ति पूर्वक करके संग संग में कर्तृत्व अभिमान को पूरा वर्जन कर दो, समत्व बुद्धि लाओ, ऐसा करके कर्मों को ज्ञान के सहित युक्त करके ब्रह्म कर्मों व विश्व कर्मों में बदल दिया। देखो कितना ऊंचा, धीरे धीरे भले इतना मोड़ दे दो, तुम्हारा जो चिंतन है इसमें थोड़ा थोड़ा सा मोड़ दे दो, बदल दो अपना विचार में बदलाव लाओ, और सर्वान कर्मान अखिलम पार्थो ज्ञाने परिसमापति, ज्ञान का भी निष्काम कर्मो योग जो है उसका भी अल्टीमेट ज्ञान, ज्ञान मतलब तत्व ज्ञान, और ज्ञान योग का बारे में तो है ही है ये मकसद, तो दोनों ये संयोग करके ब्रह्म कर्मों व विश्व कर्म भी बदल दिया, परिणत कर दिया भगवान। देखो किंतु ज्ञानवादी जो मायावाद जो है ज्ञानवादी दार्शनिक ज्ञान इसका विचार अलग है, ये हम उठाना नहीं चाहे क्योंकि हमको अच्छा नहीं लगता, ये लोग का विचार अलग है। तो मतलब ये है जुगपत कर्म ज्ञान उपदेश पक्का सुनने का बाद अर्जुन का संशय प्रश्नों कर्म संन्यास कर्मयोग इन दोनों में कौन फायदादायक है, समझा कि नहीं। सो जुगपत कर्मों और ज्ञान का उपदेश पूरा सुनने के बाद अर्जुन का संशय और प्रश्न ये है कर्म संन्यास कर्मयोग ये दोनों में कौन श्रेष्ठ है। भगवान उत्तर दिया कर्म संन्यास ठीक नहीं, उत्तर ये है भगवान कह रहे हैं कि संन्यास कर्मयोग ये दोनों ही मोक्षप्रद है, तन्मध्य कर्मयोग श्रेष्ठ, क्योंकि फलाशक्ति त्याग करके कर्म करने से संन्यास का ही फल मिलता है। अधिकंतु इसमें एक्स्ट्रा लाभ है, इसमें अधिक क्या लाभ होता है कि तमाम दुनिया तुम्हारा जो आदर्श है देखने को मौका मिलता है, आपका जो आदर्श है इसको देखने को मौका मिले। अधिकंतु लोक
लोक रक्षार्थो विश्व योगो का योगदान ये भी हो जाए, विश्वकर्म संपन्न हो। अधिकंतु इसमें लोक रक्षा का जो कर्म है, संस्थापन समाज संसार को, ये ज्यादा फायदादायक है। क्योंकि कर्म तो कभी बंधन का कारण है नहीं, फलाशक्ति बंधन का कर्म। तो कर्म संन्यास तो बेकार है, विचार करके देखो कर्म संन्यास बेकार है। क्योंकि लेकिन फल संन्यास रिजल्ट, वो जो फल है इसका साथ संन्यास लेना, ये पक्का संन्यास। कर्म संन्यास ठीक नहीं, लेकिन कर्म फल का जो आशा, इसको तिलांजलि दे दिया, इसका कोई रखा नहीं। अर्थात मतलब मकसद ये, तात्पर्य ये है, जो कर्म का जो फल है, ये फल का सन्यासी प्रकृति सन्यास, आसक्ति त्यागी मुक्ति है, आसक्ति में ही बंधन। जो व्यक्ति राग देश त्यागी सबसे ऊपर चला गया, वो कर्मानुष्ठान करके भी सन्यासी ही है। सन्यास में और ज्यादा ज्यादा एक्स्ट्रा क्या है बताओ? ये जो सन्यास का व्याख्या कर रहे कर्म सन्यास में क्या रखा है? कुछ नहीं। इसी स्थिति में जाए तो हमारा करने का कुछ नहीं है तो अलग है, तो परमहंस अवस्था है। तो कर्मयोग छोड़ के सन्यास केवल दुखदायक है। फलाफल ईश्वर का ऊपर समर्पित कर दिया, ठाकुर आप जानो क्या फल नहीं फल, वो हमको तो जानकारी है नहीं। कर्मण्य वाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचन, फलाफल ईश्वर में समर्पण करके कर्तृत्व अभिमान को वर्जन करके निष्काम विश्वकर्मो संपन्न करने का जो इच्छा, ये कर्मयोग का मकसद है। ऐसा अभी कोई बंद आके कई व्यक्ति हैं तो अचिरात अर्थात शीघ्र ब्रह्म भक्ति हो जाता। यही ज्ञान कर्मो भक्ति मिश्र कर्मयोग, कभी कभी दिखाया इसमें भक्ति भी टाच है, भक्ति नहीं है ऐसा नहीं है कि तो भक्ति छोड़ के कुछ नहीं, भक्ति को छोड़ दो तो कुछ नहीं, कुछ नहीं बचेगा। कि उस काल हम चर्चा करें, भक्ति से तमाम चीज आते रहते, भक्ति देवी से तमाम चीज, भक्ति नहीं है तो कुछ नहीं। ये जो है बताया, इसमें ज्ञान कर्मों एक एक करके अलग अलग दर्शन से विचार किया, भक्ति मिश्रो कर्मजो, ये कभी ज्ञान ज्ञान कर्मो भक्ति मिश्रो कर्मजो, ये गीता का पहले पहले का जो विचार है, इसमें सारे यही बात को समझाने का कोशिश किया ठाकुर जी। इसमें एक एक संप्रदाय का संप्रदाय तो चार ही है, हमने बताया कि कुछ चार संप्रदाय को ऑथेंटिक माना गया, चार संप्रदाय को ऑथेंटिक माना गया। और हम लोगों का मध्य गौरी संप्रदाय, चार आचार्यों को ठाकुर जी ने भेजा, माध्वाचार्यो रामानुजाचार्यो विष्णु स्वामी निम्बार्क निम्बादित्य, चार संप्रदाय को ठाकुर जी ने आचार्यों को भेजा ठाकुर जी। और एक एक संप्रदाय में भक्ति भाव का ही विचार है, और ये चार संप्रदाय का कोई भी टच नहीं है लेकिन भक्ति कर रहा है, ये हो ही नहीं सकता। उल्टा चार संप्रदाय संप्रदाय विहीना जे माता मंत्रा ते निष्फला माता, संप्रदाय का बाहर जो मंत्रों का विचार विचार है ये बेकार है। बेकार मतलब इसमें भगवत भगवान भगवान का नित्य सेवा, नित्य सेवा पर अपना प्राप्ति करना संभव नहीं। किसी किसी में वो ज्यादातर तपस्या का जोर दिया, हम संप्रदाय का नाम नहीं कहेंगे क्योंकि हमारा निंदा करने की इच्छा नहीं। तपस्या यहां तक कि लिख देता है महात्यागी जी महाराज का आश्रम, महात्यागी जी महाराज का आश्रम,
हमने परिक्रमा करते करते चिंता किया, महाराज कितना अज्ञान का बात है, महात्यागी जी महाराज का आश्रम है तो कितना बड़ा बात है ए? तो संप्रदाय विहीना जो मंत्र से निष्फला माता, हाँ ये पक्का बात है, चार संप्रदाय का लिंक तोड़ गया नहीं है तो उसमें भक्ति देवी का पूरा जो कृपा है ये मिलना मुश्किल है। मानो कि गंगा का धारा हिमालय से बहती हुई जा रहा है, हमको अगर गंगा पानी चाहिए तो गंगा पानी चाहिए तो गंगा जहां जहां से जाती है ना, घूमते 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 जात है ना, जहां एकदम सागर में चलेगी चलेगी, तो जहां जहां से गंगा गई वो ट्रैक में वो जगह जाके हमको गंगा पानी लेना है। गंगा पानी लेने के लिए चक्कर में तू दूसरा नदी में चला, शतद्रु में चला गया तो क्या फायदा, हमको तो चाहिए गंगा। तो ऐसा ही माने ये है तात्पर्य जो है, ये जो जहां जहां से संप्रदाय का लिंक है, जो बात बलदेव विद्याभूषण जी ने बताया बार बार, भक्तिमोहन ठाकुर जी ने इसका बारे में बहुत कंसर्न उद्वेग प्रकाश किया संप्रदाय का विषय, बलदेव जी भी यहां बताया कि बलदेव जी महाराज का लिख दिया जे निरवकरा गुरु परंपरा, गुरु परंपरा विशुद्ध होनी चाहिए, गिरी गुरु परंपरा में अगर थोड़ा मिलावटी आ गया तो हो गया छुट्टी, इसलिए कॉम्प्रोमाइज नहीं है इसमें, कोई सेंटिमेंट नहीं है, जैसे दुर्योधन ही मेरा पुत्र है उसको ही हम रखेंगे, ये जो बात है ये प्रिजुडिशियल आइडिया और ये स्नेहांध है धृतराष्ट्र, ये बात ठीक नहीं, वो बदमाश है ठीक, ये बदमाश है फिर भी ये आचार्य है, कैसे हो सकता, बदमाशी और आचार्य दोनों चीज अलग है। ये जो है संसारी व्यक्ति व्यक्ति का माफी, हाँ महाराज इसको आचार्य करने, अरे अरे कुछ है ही नहीं इसमें, संसारी व्यक्ति जैसा अरे सीनियरिटी, महाराज जो सीनियर है वो सभापति के आसन में बैठे, अरे मक्कार है उसको बैठा दिया, हम तो हंसते रह गए उनकी क्या बात है, भले वो सीनियर है, सीनियर तो क्या है, ये शरीर तो सीनियर नहीं, आत्मा का तो सीनियरिटी नहीं, सीनियोरिटी मस्ट बी गिवन प्रायोरिटी, ये तो जड़ संसार का विचार है, नहीं तो सुखदेव को समय 16 साल उसको ऊपर में बैठा दिया विशासन में, कि आप लोग का अंदर में मास्टर जो है मद है, मास्टर जो है सीनियरिटी देखते हो, श्रीधर महाराज भक्ति प्रमोद पुरी के सिंह महाराज का बाद आया, माधव के सिंह महाराज बाद आया, क्या हमारा गुरु जी तो ऐसा कोई नहीं बताया, ये तो बेकार की चिंता है, सीनियरिटी मस्ट बी गिवन प्रायोरिटी, अरे तो जड़ जगत का विचार है, संसारी व्यक्ति जैसा करता है ऐसा ही विचार, शर्म की बात है, सीनियर है तो है। अरे देखो विचार करके, हमने देखा सामने उड़ीसा में गया काल, अरे काल का लड़का है, तमाम उसका अंदर में क्या नहीं है अनर्थ, आप जाके उसका साथ रहो, उसको बना दिया सभापति, और उसका गुरु वर्ग चारों ओर बैठा हुआ है, हम सोचा कि कितना बड़ा छागल है, कितना बड़ा छागल है ये, खुद आचार्य बना और ये सब विचार क्या है, उसमें तो सीनियर कोई था, ये तो जरा ये तो जैसे आपका शिशुपाल जैसा विचार है, कृष्ण को नहीं बनाएंगे, नहीं कृष्ण क्या कौन है, ये तो बेकार है फालतू, इसके जन्म का कोई ठीक नहीं है, बेजानमा है, कितना बड़ा बड़ा मुनि ऋषि है उसको बनाओ विचार बिल्कुल बंद हो गया, ये जो भक्त समाज में जो विचार जब बंद हो गया तब से सारे खत्म, अधिकार निर्णय, अधिकार निर्णय का जो प्रसंग है सारे पानी में फेंक दिया, हा? सब एक है, सब एक है, बस हो गया, कौन किसको भक्ति करे, कौन किसका ग्रेड है, कैसे क्या है वो समझने का दरकार ही नहीं, महाराज चलाओ चलाओ बस, मौज ले लो, 2 दिन का जिंदगी है, मठवासी जिंदगी है, मौज 2 दिन मजा मजा ले लो, फायदा हो।
Nimajjato ananto bhavarnabhanto chirayami kulamiva silabdha taya pilabdham bhagavan idanim anuttamam patramidam dayaya vanchakalpaturvasya kipasindhu bhavacha patitanam pavana bhavishnabhyo namo.